अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आपका? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठीक ठाक होंगे। जी तो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि बालों को क्रिम्पिंग कैसे किया जाता है। अक्सर हमारे स्टाइल्स में हमें क्रिम्पिंग की ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे कि कोई जूड़ा वगैरह ब्राइडल स्टाइल करना हो तो उसके लिए भी बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम लोग को क्रिम्पिंग करनी पड़ती है। तो इंशाल्लाह ताला ये आज आपको मैं बताऊंगी कि आप क्रिम्पिंग कैसे कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरा काम कैसा लग रहा है। थैंक यू सो मच। हाँ जी, तो एक बात याद रखिए कि स्पेशली बालों में वॉल्यूम लाने के लिए हमें क्रिम्पिंग की बहुत ज़रूरत पड़ती है। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो इंशाल्लाह ताला आज आप को ये भी मैं सिखाने की कोशिश करूँगी, स्टेप बाय स्टेप कैसे करते हैं वो आपको बताऊँगी। तो फिर स्टार्ट करते हैं। Thanks for watching my YouTube channel.